अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, अगर आप अपनी मोबाइल की रिंगटोन से तंग आ चुके हैं या फिर बाज़ औक़ात आपने देखा होगा कि जब हम घर में बैठे होते हैं या ट्रैवल कर रहे होते हैं तो जब किसी की भी रिंगटोन आती है, बेल आती है, तो एक ही किस्म की बेल बजती है, कोई पता नहीं चलता किसकी बज रही है। तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ऐप बताऊंगा जिसके ज़रिए आप अपने मोबाइल की रिंगटोन ऐसे इफेक्ट अपनी मोबाइल की रिंगटोन में डाल सकते हैं। आपको ऐसी रिंगटोन्स मिल जाती हैं जिनमें 3D इफेक्ट होगा और सबसे अलग आपकी रिंगटोन होगी और जैसे ही बजेगी आपको पता चल जाएगा कि ये आपके मोबाइल की है। या फिर आप किसी पर्टिकुलर नंबर पे लगाना चाह रहे हैं कोई रिंगटोन, तो वो भी आप लगा सकते हैं। आपको बेइंतहा ऑप्शन मिल जाते हैं और आपको सैकड़ों की तादाद में रिंगटोन्स मिल जाती हैं जिनमें 3D इफेक्ट होगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। उससे पहले कि मैं वीडियो को शुरू करूं, आप तमाम फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हर रोज़ कोई ना कोई वीडियो अपलोड करता रहता हूं, आपको बहुत फ़ायदा होगा। और अगर आपने पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, सिंपली आपने गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है। जैसे आप गूगल प्ले स्टोर ओपन करते हैं और सर्च आपने करना है 3D रिंगटोन्स फॉर एंड्रॉयड फ़ोन। आपने सिंपली 3D रिंगटोन्स ही आपने लिखना है और सर्च करना है, तब भी आपके सामने यही एप्लीकेशन, बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन आ जाती हैं जो इसी काम के लिए यूज़ होती हैं। आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, इसी तरह से इस्तेमाल होती हैं। मैंने 3-4 इस्तेमाल किए हैं, जो मुझे अच्छी लगी वही मैं आपको बता रहा हूँ और सेम ही इनका काम है, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। 3D साउंड रिंगटोन, ये जो तीसरे नंबर पे है, इसे मैंने इंस्टॉल कर रखा है। इसे 1 मिलियन लोगों ने डाउनलोड कर रखा है और 4.0 की रेटिंग है, जो काफ़ी अच्छी रेटिंग है। सिंपली आपने इसे इंस्टॉल करके ओपन करना है। जैसे ही आप इसे ओपन करते हैं तो पहली बार आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन होगी। ये देखें, यहाँ पे आपको रिंगटोन्स मिल जाती हैं, काफ़ी ज़्यादा रिंगटोन। आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाएं और आपको ये रिंगटोन मिलती जाएंगी। आप यहाँ पे ऊपर से मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की रिंगटोन्स हैं। यहाँ पे अगर हम ये वाली प्ले कर लेते हैं तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मुख्तलिफ चीज़ें मिल जाती हैं, उनके भी आपको साउंड मिल जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर हम ये चलाते हैं, ये देखिए, तो ये थी फ्रेंड्स। आप खुद से चेक कर लीजिएगा, जो आपको अच्छी लगे वही आप यूज़ कीजिएगा और काफ़ी अच्छे इफेक्ट। अभी आपको सही सुनाई नहीं दे रही होगी, आपको मज़ा नहीं आ रहा होगा, जब आप इन्हें यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा। आप इन्हें कैसे सेट कर सकते हैं, किसी एक पर्टिकुलर नंबर पे या तमाम नंबर्स पर आप एक ही अगर सेट करना चाह रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं। सिंपली अगर आप इनमें से कोई भी अगर यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप 3 लाइन का जो ऑप्शन है इस पे आप क्लिक करें तो ये एक आपके पास ऑप्शन आ जाते हैं। 6 ऑप्शन है। यहाँ पे पहले है सेट, आप कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे, ये देखें, मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखें, मिक्स साउंड इज सेट यूर रिंगटोन। आपके रिंगटोन पे ये साउंड लग चुका है। अगेन मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे अगर आप एक पर्टिकुलर नंबर पे लगाना चाह रहे हैं तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट पे क्लिक करें तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट में चले जाएंगे। तो यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हैं, जिस पे आप लगाना चाहें उस पे आप क्लिक करेंगे तो ये देखें, ये रिंगटोन उस पे लग चुकी है। आप इसी तरह से मुख्तलिफ नंबर्स पर मुख्तलिफ रिंगटोन लगा सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे मैं अगेन क्लिक करता हूँ और यहाँ पे अगर एक तीसरा जो ऑप्शन है इस पे मैं क्लिक करके स्पेस एंड लेजर इज सेट, यहाँ पे आप देखिएगा, मैं अगेन यहाँ पे क्लिक करता हूँ, सेट यूर डिफॉल्ट नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन पे आपकी लग चुकी है। जब आपका कोई मैसेज या कोई नोटिफिकेशन आती है तो यहाँ पे ये साउंड बजेगा, ये 3D इफेक्ट इसमें आएगा।
इसी तरह से यहाँ पे अगेन क्लिक करते हैं। अगर आप नोटिफिकेशन, वो तो मैसेज का था, यहाँ पे अगर आप नोटिफिकेशन पे लगाना चाह रहे हैं तो ये देखें बेल का ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन पे लग जाएगी। इसी तरह से अगर आप फेवरेट में रखना चाह रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि बाद में हम इसे सेट करें, तो यहाँ पे आप क्लिक करके इसे फेवरेट में रख सकते हैं। आप फेवरेट पे मैं क्लिक करूंगा तो वही आपकी रिंगटोन आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है और सादा एप्लीकेशन है, आप इसे बआसानी यूज़ कर सकते हैं। कोई इसमें अगर प्रॉब्लम आपको आए तो आप नीचे कमेंट्स करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये तमाम लोगों का मसला था। मुझे पर्सनली अच्छी लगी, मैंने सोचा आपको बता दूँ। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।